हेलो एवरीवन, आज हम बताएंगे कि फ़िज़िकल एग्जामिनेशन क्या होता है और कैसे किया जाता है। तो फ़िज़िकल एग्जामिनेशन में सबसे पहले इंस्पेक्शन, पाल्पेशन, परकशन और अस्कल्टेशन को देखा जाता है। ये मेन चार पार्ट है फ़िज़िकल एग्जामिनेशन के। इसमें सबसे पहले आता है इंस्पेक्शन। इंस्पेक्शन में हम बॉडी के अलग अलग पार्ट को देखते हैं, स्किन के कलर को देखते हैं, अलग अलग ऑर्गन्स को देखते हैं कि किसी तरह की कोई दिक्कत तो नहीं है। इसके बाद नंबर आती है पाल्पेशन की। पाल्पेशन में हम मेनली बॉडी के पार्ट्स को टच करके, बॉडी के अलग अलग हिस्से को टच करके देखते हैं कि किसी ऑर्गन में किसी तरह की सूजन तो नहीं है, कोई ऑर्गन बढ़ तो नहीं गया, इनलार्ज तो नहीं हो गया है, बॉडी में किसी तरह का गांठ तो नहीं बना है, बॉडी में किसी तरह की सूजन तो नहीं है। इसको देखने के लिए हम पाल्पेशन टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं और पता लगाते हैं किसी तरह की बॉडी में डिफ़िकल्टी तो नहीं है। इसके बाद नंबर आता है परकशन का। परकशन मेनली साउंड सुनने को, म्यूज़िक सुनने को कहते हैं। परकशन में हम बॉडी के अलग अलग पार्ट का, अलग अलग हिस्से का, ऑर्गन्स का साउंड सुनते हैं, किस बॉडी के पार्ट का कैसा साउंड है। जैसे किसी के जॉइंट्स में दिक्कत है, वहाँ की साउंड सुनते हैं, लंग्स में दिक्कत है, वहाँ की साउंड सुनते हैं, कार्डियक साउंड सुनते हैं, डायफ्राम की साउंड सुनते हैं। और इसको सुनने के लिए अलग अलग लोग अलग अलग टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं। फिर बारी आती है अस्कल्टेशन की। अस्कल्टेशन में मेनली हम स्टेथोस्कोप से, जिसे हम आला भी बोलते हैं, उसके द्वारा पेशेंट के अलग अलग ऑर्गन का और बॉडी के अलग अलग पार्ट का साउंड सुनते हैं कि वो साउंड नॉर्मल है या एबनॉर्मल है। जैसे रेस्पिरेटरी साउंड, कार्डियक साउंड, डाइजेस्टिव साउंड, गैस्ट्रिक साउंड भी बोल सकते हो उसको, ये सुनते हैं। फिर बारी आती है वाइटल साइन की। लास्ट ये होता है हमारा फिजिकल एग्जामिनेशन का, जिसमें सबसे पहले आता है ब्लड प्रेशर। ब्लड प्रेशर मेनली बीपी को बोलते हैं और इस पे हम पूरी एक वीडियो बनाएंगे कि ब्लड प्रेशर होता क्या है। फिर आता है टेम्परेचर। टेम्परेचर चेक करके उसको देखना है कि नॉर्मल है या एबनॉर्मल है। फिर टेम्परेचर के बाद नंबर आता है हमारे पल्स रेट का। पल्स रेट हम मेनली पल्स ऑक्सीमीटर के द्वारा भी देख सकते हैं या फिर हम मैनुअल भी देख सकते हैं आर्टरीज से। फिर नंबर आती है हमारी रेस्पिरेटरी रेट की, जिसको हम आरआर बोलते हैं। रेस्पिरेटरी रेट सुनने के लिए हम आला या स्टेथोस्कोप का इस्तेमाल कर सकते हैं, या मैनुअल भी हम रेस्पिरेटरी रेट को निकाल सकते हैं। मैनुअल निकालने के लिए हमें इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन दोनों को जोड़ना पड़ता है। जोड़ के हम कंफर्म करते हैं कि रेस्पिरेटरी रेट कितना है। थैंक यू। हम इस पर अब एक डिटेल्स वीडियो बनाएंगे बहुत जल्द।